बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू देसी कुकिंग सीक्रेट यूके। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ कफ की रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ। खांसी अगर आपको खुश्क हो या बलगम वाली हो, आप ये वाली रेमेडी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इंशाल्लाह ताला आपको काफ़ी फ़र्क पड़ेगा। तो चले देखते हैं इसको कैसे बनाना है और इसके लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। रेमेडी शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। कफ रेमेडी के लिए हमें थोड़ा सा अदरक चाहिए और 1 टीस्पून काली मिर्च, 1/4 टीस्पून हल्दी और 3 से 4 टेबलस्पून हम इसमें शहद के डालेंगे। शहद अगर ऑर्गेनिक आपको मिल जाए तो अच्छा है। अब हम अदरक को छील लेंगे और इसको ब्लेंडर में डालकर ब्लेंड कर लेंगे। अब अदरक को मैंने छील लिया है, इसको इस तरह स्लाइसेस में काट लें और इसमें मैं आधे कप के करीब पानी डाल रही हूँ ताकि इसका सारा जूस अच्छी तरह निकल जाए और ये अच्छी तरह इसको हम ब्लेंड कर लेंगे। अब अदरक को मैंने अच्छी तरह ब्लेंड कर लिया। अब इसको पैन में डाल देंगे और इसको पका लेंगे अच्छी तरह। अब देखें अदरक के पानी को पकते हुए तकरीबन 3-4 मिनट हो चुके हैं। मैंने इसको कवर कर दिया था, ये आधा रह चुका है पानी। अब हम इसको छान लेंगे। अब ये जो पानी है इसको हम थोड़ा ठंडा कर लेंगे। जब ठंडा हो जाएगा तो इसमें बाकी चीज़ें शामिल कर देंगे। अब अदरक का जूस जो हमने निकाला था, पकाया था, वो ठंडा हो चुका है। इसमें हल्दी और काली मिर्च शामिल कर देंगे और शहद आप 3 से 4 टेबल स्पून शामिल कर सकते हैं। अगर आपको मीठा कम लगे तो ज़्यादा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने इसमें 3 टेबलस्पून शहद के इस्तेमाल किए हैं। अब इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और इसको आप किसी भी ग्लास के बर्तन में, एयर टाइट बर्तन में या किसी भी जार में डाल के रख लें। सर्दियाँ हैं तो ये बाहर भी ख़राब नहीं होगा। 1 हफ़्ता तक आप इसको इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह ताला आपको फ़ायदा होगा। उम्मीद है आपको ये वाली रेमेडी पसंद आएगी और इससे आपकी खांसी को काफ़ी फ़र्क पड़ेगा। अगर आपको पसंद आए तो फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, लाइक करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक आप सब लोग अपना ख्याल रखें। खुदा हाफिज़।